होंडा हाइनेस CB 350 का फ्रंट टायर चेंज करने के लिए 17 नंबर का एलन की चाहिए। हर किसी दुकान पे ये नहीं रहता है, तो आपको मंगवाना पड़ेगा या खुद से लेना पड़ेगा। और टायर का कॉस्ट अराउंड 2500 से 3000 तक हो जाता है। गुवाहाटी पर्यंत पारा নাই সলাবা এইটো বস্তু ফুলবাই নলিলে কোনো হেৰিত দেখালো JK টায়াৰ্ছত দেখালো সেয়াতেও নলিলে এই নাই বুলি কয় এই এলেনটোৱে নাই বুলি কয় 17 নম্বৰৰ এলেন কি লাগে এই মস্ত এলেন কি বা এইটো দিহে এইটো খোলা যায়।